अमेज़न जंगल के बारे में कुछ अमेजिंग फैक्ट्स। अमेज़न दुनिया का सबसे बड़ा बारशी जंगल है जो 5.5 मिलियन मुरब्बा किलोमीटर पर फैला हुआ है। ये इतना बड़ा है कि बरतानिया और आयरलैंड जैसे ममालिक इसमें 17 बार फिट हो सकते हैं। तकरीबन 400 से 500 मकामी अमेरिकन कबाइल अमेज़न के बारशी जंगल को घर कहते हैं। यह ख्याल किया जाता है कि इनमें से 50 के करीब कबाइल का बैरूनी दुनिया से कभी राब्ता नहीं रहा।